नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एआरओ के सेकंड स्टेज में टाइपिंग क्या होती है, कैसे होती है, रिजल्ट कब कब इसका आ सकता है, अभी फर्स्ट स्टेज का, और जो रिवाइज्ड आंसर की आई है उसका कटअप उसके बाद क्या जा सकता है। तो आइए पहले बात कर लेते हैं कि रिवाइज्ड आंसर क्या आ गई है। इसमें 2 क्वेश्चन को डिलीट कर दिया गया है। एक तो इस प्रश्न को डिलीट किया गया है। अब इसको क्यों डिलीट किया है आयोग ने, मुझे नहीं पता है, क्योंकि इसका आंसर ये देवा सही था और इससे खैर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इससे मैक्सिमम लड़कों ने इसको अटेम्प्ट किया है, ठीक है, और 1 नंबर सबका लगभग माइनस हुआ है। तो ये मेरिट पर उतना प्रभाव नहीं डालेगा, क्योंकि मेरिट अब आपको पता है 198 नंबर से ही बनेगी, ठीक है। तो ये जो है देवास, ये ज़्यादा प्रभाव नहीं डालेगा। थोड़ा बहुत प्रभाव एक इंग्लिश का क्वेश्चन डाल सकता है, जिसको भी उन्होंने डिलीट कर दिया है। मेट का जो था एक इंग्लिश में डाउटफुल था, जिसे कई लोगों ने भेजा था। और भी एक कई क्वेश्चन देखा है, बहुत सारे क्वेश्चन तो इसके डाउटफुल थे ही नहीं पहले से ही। तो यही 2-3 क्वेश्चन, 1-2 क्वेश्चन थे। अब ये भी नहीं डाउटफुल थे, इसको उसने क्यों हटाया पता नहीं। तो एक जो इंग्लिश का मेट वाला क्वेश्चन है, उससे थोड़ा बहुत मेरिट का इधर उधर हो सकता है, क्योंकि कई लड़कों का वो सही था और कई लड़के ने उसे मतलब गलत था। तो यही बात मिला जुला कर वही होती कि थोड़ा बहुत मेरिट जो है वही जा सकता है। जो पहले कटअप आदमी बताया था, हम लोग जो बताए थे उसी के आसपास रहने की उम्मीद है। ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है कि क्या जा सकता है। बाकी तो सबको अपने अनुसार एक्सपेक्टेड कट ऑफ करने का वो रहता ही है। अपने किए भी होंगे कि उनका कितना हो सकता है, कितना जा सकता है, सबको एक अनुभव होता है। तो वही है, जनरल का 135 प्लस हो जाना चाहिए, क्योंकि अभी भी मैं देख रहा हूँ कि 160 प्लस बहुत लड़के कर रहे हैं। मुझे तो नहीं लगता कि उतने लड़के 160 लाए होंगे। हाँ, कुछ लड़के हैं जो 160 प्लस लाए होंगे, ऐसा नहीं है। तो जनरल का वही 135 प्लस का ही है, और जो मैंने प्रीवियस कटअप बताया लगभग वही कटअप जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आ रहा है। अंतर उस समय आता है जब 4-5 क्वेश्चनों का हेर फेर होता है, उस समय ज़्यादा क्वेश्चन आता है, इस अंतर आता है मेरिट पे। तो 2 क्वेश्चन का है, जिसमें एक क्वेश्चन तो -1 हो गया, तो वो लगभग सबका हुआ है, क्योंकि सभी ने देवास माना था और इसको जिसने डिलीट कर दिया है। तो आइए हम लोग बात करते हैं अब मेरिट की, मतलब मेरिट की बात कर ली कि सेकंड स्टेटमेंट टाइपिंग की। तो फ्रेंड्स, जैसा आप लोगों को पता है कि उसमें 15 मिनट का समय दिया गया 500 वर्ड मारने के लिए। लेकिन इसके पिछले ये है, इसके पिछले वाले और नहीं, उसके पिछले वाले में जब दिया था, मेरे फ्रेंड ने, काफ़ी क्लोज फ्रेंड था, तो उस समय ऐसा कुछ नहीं था जो आजकल लोग मटेरियल टाइप कर रहे हैं हाई कोर्ट का, आपको ऑर्डर का। तो ऐसा कुछ नहीं था, ऐसा कुछ उसने दिया नहीं था। बस वो एक पेपर कटिंग और या फिर पेपर कटिंग का जो होता है उसी को उसने फोटो स्टेट करके लगभग सभी को दिया था। तो उसमें सिंपल वे में टाइपिंग था, ऐसा कुछ नहीं था कि एक मैटर है हाई कोर्ट ऑर्डर का, इस तरह का टाइपिंग करना है, इस तरह का कुछ नहीं था। वो 15 मिनट का समय था, और उसने उसने 15 मिनट भी नहीं दिया था, 10 मिनट ही दिया था। तो ये होता है। तो आप लोग टाइपिंग करें, और टाइपिंग अगर आप ऑर्डर कॉपी टाइपिंग कर रहे हैं तब तो ठीक है, अगर नहीं भी करें तो कोई ऐसा दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप लोग सिंपल वे में न्यूज़पेपर जो है आप लोग उसको लेकर टाइपिंग जरूर करें, या फिर द हिंदू ले लें, टाइम्स ऑफ इंडिया ले लें, जो भी आप है उसको टाइपिंग कर, वो आपको ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। आप लोग ये बात मान लीजिए, क्योंकि वो आपको ऑर्डर नहीं देगा, क्योंकि ऑर्डर पूरा फॉर्मेटिंग के साथ होता है। तो 15 मिनट काफ़ी टाइम उसमें लगता है। ऐसा नहीं है कि आप 15 मिनट में 500 वर्ड मान लिए विथ ऑर्डर। तो उसमें एक पर्टिकुलर स्पेस होता है, उसमें कुछ कुछ होते हैं। तो जनरली वो न्यूज़पेपर का जो कटिंग है उसको आप लोग मारिए, या फिर मार्केट में टाइपिंग का वो जो बुक आता है उससे भी कर सकते हैं। तो आपको सेकंड स्टेज में आप ज़्यादा वही मुझे लगता है बेनिफिशियल होगा आप लोग के लिए। और थर्ड चीज़, इसका रिजल्ट दोस्तों अप्रैल माह में आ सकता है। फर्स्ट वीक में काफ़ी चर्चा की, ये 10 अप्रैल के पहले तक इसका रिजल्ट फाइनल आ जाएगा फर्स्ट स्टेज का। उसके बाद आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा, शायद 1 महीने बाद, 1 महीने का टाइम दिया जाएगा, क्योंकि जैसा चुनाव है, सबको पता है चुनाव है, तो हो सकता है टाइपिंग चुनाव के बाद ही हो, क्योंकि फिर उसको चुनाव आयोग से वो ऑर्डर परमिशन लेना पड़ता है इन सब चीज़ों का। तो यही है ओवरऑल दोस्तों वीडियो में। और जैसे वही एक जनरल 135 प्लस हैं, तो आप लोग सेफ़ हैं मेरे ख्याल से। आप अपने भी खुद से एक्सपेक्टेड कट ऑफ लगा सकते हैं। तो और यही, और सेकंड स्टेज जो टाइपिंग है वो आप लोग वही मारें, न्यूज़पेपर को लेकर मारें। मैं तो यही कहूँगा कि कई लोग ऑर्डर को लेकर मार रहे हैं, तो वैसा कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि मुझे जहाँ तक 2 बार पता है, दोनों बार लगभग कटिंग उसी तरह की आई थी। पेपर में पेपर कटिंग फोटो स्टेट कराकर दी गई थी, एक A4 साइज के पेपर पे। तो लगभग मैटर जो होता है वो आपको पेपर का ही जो वो मैटर होता है, वो आपको कोई हाई कोर्ट का ऑर्डर का मैटर नहीं होता है। तो आप लोग के लिए बेस्ट ऑफ लक है दोस्तों, और अप्रैल आपको 10 अप्रैल तक इसका रिजल्ट आ सकता है। तो फिर मिलता है दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।